तो गाइज ये वीडियो एक एनिमल लवर के लिए है। जब यहाँ पे देखिए गाइज एक एनिमल फंस जाता है तो कैसे गाइज ये लोग हेल्प करते हैं उसकी, देखिए वीडियो आप पूरा। गाइज तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे पेज को फॉलो कर लीजिएगा गाइज। इसी तरह वीडियो चाहिए तो आपको। गाइज देखिए कितने अच्छे से ये लोग कर रहे हैं। तो गाइज चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।